इस जानवर के दांत नहीं होते, फिर भी ये चबा के खा सकता है। दरअसल इसका नाम है एंटीटस और ये दुनिया का एक ऐसा अजीब जानवर है जो सिर्फ चींटी और दिमक खाता है। और इनके दांत बिल्कुल नहीं होते, लेकिन इनके जीभ 60 सेंटीमीटर तक लंबी हो जाती है और ये अपने जीभ को 1 सेकंड में 160 बार अंदर बाहर कर सकता है, जिससे चींटियों को भागकर जाने का चांस मिलता ही नहीं है। और ये जानवर चींटी खाने के लिए चींटियों की घोंसले अपने पंजों से तोड़ देता है और इनके पंजे इतनी तेज होती हैं कि ये जैगुआर तक को भी चोट पहुंचा सकता है। और सबसे शॉकिंग की बात, ये जानवर बहुत ही धीरज और शांत स्वभाव के होते हैं, पर अगर उसे दुश्मन दिख जाते हैं तो ये एक ही पंजे में उसका गेम बजा सकता है।